نعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما صدق الله العظيم. یہ سورہ نساء کی آیت نمبر 65 ہے جو بھی میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے. اس آیت کا ترجمہ اور جو آیات میں نے آج انتخاب کی ہیں وہ انشاءاللہ آپ کے سامنے آئیں گی. تو اس آیت کا ترجمہ آپ سن لیجئے. پس آپ کے رب کی قسم یہ ایمان والے نہیں ہو سکتے یہاں تک کہ اپنے مسائل میں اپنے معاملات کے اندر اور تمامی معاملات کے اندر کسی ایک معاملے کے اندر نہیں بلکہ تمامی معاملات کے اندر جب تک آپ سے فیصلہ نہیں کراتے آپ کو حکم نہیں بناتے آپ کو منصف نہیں بناتے پھر جو فیصلہ بھی آپ کریں گے اس کے تعلق سے دل میں کوئی تنگی نہیں پاتے اور آپ کے فیصلے کو خوشی خوشی قبول کر لیتے. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی قسم کھا کے کہہ رہے ہیں جس کو ہم سب لوگ فلا وربک نہیں یہ ایمان والے نہیں ہو سکتے. کون یہ تین کنڈیشن جب تک پورا نہ کریں. تمام مسائل کا حل اللہ کے رسول سے کراؤ تمام مسائل کا جو ہے حل اللہ کے رسول کی شریعت سے حاصل کرو پھر جو فیصلہ بھی شریعت سے ہوتا ہے آج بھی چلا ہے شریعت میں ہمارے جو ہے مداخلت ہو رہی ہے وہ رہی ہے ہم وہاں جا رہے ہیں مداخلت ہو رہی ہے ہم کب کرا رہے ہیں اپنے فیصلے شریعت سے ہم اپنی شریعت سے خود بیزار رہے ہیں بھائی شریعت کے فیصلے کو ہم قبول نہیں کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ کیا فرمائے وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ. جو شخص اللہ کے نازل کردہ قانون کے مطابق فیصلہ نہ کرے وہ کافر ہے. وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. جو اللہ تبارک تعالیٰ کی نازل کردہ شریعت کے مطابق فیصلہ نہ کرے وہ فاسق ہے. وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ. جو اللہ تعالیٰ کی شریعت کے نازل کردہ قانون کے مطابق فیصلہ نہ کرے وہ ظالم ہے. ہم خود ظالم ہیں ہم خود فاسق ہیں اور کیا کس کا کیا رونا روتے ہیں ہم لے آتے ہیں اپنے کیس کو. تو بہرحال اس آیت کے اندر ہمارے سامنے جو بات آ رہی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام مسائل کے اندر ہم اپنا حکم بنائیں. حکم میں نے فیصلہ کرنے والا زندگی کا جو مسئلہ ہمارے سامنے آتا ہے چھوٹا ہو یا بڑا ہو زندگی مسائل کا تو پلندہ عبارت زندگی کس عبارت ہے مسائل کا زندگی بے شمار مسائل. صبح اٹھتے مسئلہ پیش آتا ہے اس کا مسئلہ ہے اس کا مسئلہ معاش کا مسئلہ ہے بیوی کا مسئلہ ہے بچوں کا مسئلہ ہے بوڑھوں کا مسئلہ ہے کمانے کا مسئلہ ہے. تمام مسائل کا حل کسی ایک مسئلہ فما شجر ہے بہنوں. شجر کیا ہوتا ہے دیکھتے ہیں آپ شجر کا جڑ ہوتی ہے اس کے بعد تنا ہوتا ہے شاخیں ہوتی ہیں. تو اس طرح زندگی ہماری مسائل کا پلندہ سارے مسائل کے اندر جب تک ہم ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم نہیں بناتے پھر جو فیصلہ بھی آپ کرتے ہیں اس فیصلے کے تعلق سے دل میں کوئی تنگی نہیں پاتے. تین کنڈیشن رکھیں گے تمام مسائل کا اللہ کے رسول سے کراؤ آپ کو حکم بناؤ اور پھر جو فیصلہ آپ کی طرف سے صادر ہوتا ہے اب تو آپ نہیں تو آپ کی شریعت ہے شریعت سے جو فیصلہ صادر ہوتا ہے اس کے تعلق سے دل میں کوئی تنگی نہ پائے آدمی وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا اس فیصلے کو خوشی خوشی قبول کر لے. ذرا اپنا جائزہ لے کر دیکھیں کیا ہم اپنے مسائل حل شریعت سے کرا رہے ہیں. پہلی بات جو فیصلہ ہو رہا ہے اس کے تعلق سے دل میں کوئی ہمارے حرج پیدا ہو رہا ہے کیا اس فیصلے کو خوشی خوشی قبول کر رہے ہیں ہم لوگ. تو میرے بھائیو بزرگوں اور دوستوں اور محترم خواتین وقت بہت کم ہے کیونکہ پتہ چلا گزشتہ مرتبہ مجھے نہیں معلوم تھا میں کچھ اور بولنا چاہ ہی رہا تھا کہ آپ بزرگ لوگوں سے تقاضا ہوا کہ نہیں بھی یہاں زیادہ جو ہے 9:25 تک ہی آپ بیان کر سکتے ہیں. تو آج مجھے بیان کرنا ہے جو موضوع دیا گیا ہے بعد از خدا بزرگ تو یہ قصے مختصر. اللہ کے بعد اگر کوئی ذات ہے تو اللہ کے رسول کی ذات ہے. تو میرے بھائیوں اور بزرگوں
ये बुजुर्गी किसने दी है? कोई शख्स हमारे बुजुर्ग देने से बुजुर्ग हो सकता है क्या? हम किसी को बुजुर्ग बना लें, फजीलत हम किसी को दें? दीन में शरीयत, दीन और शरीयत के अंदर फजीलत और बुजुर्गी कैसे हासिल होती है? या तो अल्लाह ताला बोले या अल्लाह के रसूल बोले। ये फजीलत के आमाल हैं, ये फजीलत के अखलाक हैं, ये फजीलत वाली बात है। ये इस तरह से कुरान में आया, हदीस में आया, जब तो फजीलत साबित होगी। हम अपने तौर पर किसी को फजीलत दें तो क्या फजीलत होगी? नहीं होगी, ये पहली बात ध्यान में रखी। फिर ये अल्लाह के रसूल की फजीलत कौन दी? अल्लाह ने दी है। क्या दी है मैं आपको बयान करूंगा, फिर उसके बाद मैं ये बयान करूंगा कि हमको ये जानना क्यों जरूरी है। रंदे फजीलत दिए बड़े भाई, भाई जाने तो हमको क्या करना है सर, क्यों जानना जरूरी है हमको आपकी फजीलत ये बात। और इस फजीलत को लोगों ने जो है नजरअंदाज करके अपने तौर जो फजीलत दी वो किस तरह बिगाड़ दिया। फिर इसके बाद जो है क्या अल्लाह के रसूल का क्या मकाम है, किस मकाम पर अल्लाह के रसूल हैं, जो बुजुर्गी अल्लाह ने आपको दी है, किसी को भी नहीं दी, तो बुजुर्गी का लिहाज कम कैसे करें? कहीं ऐसा ना हो जाए कि हमारा ईमान ही सलब हो जाए। ये बंदिशा, अगर हम आपकी बुजुर्गी का अदब न करें तो ऐन मुमकिन है कि हमारा ईमान चला जाए। तो ये मेरे आउटलाइंस हैं, जो बोलना चाह रहा हूँ उसके आउटलाइंस हैं। तो मैं ज़रा ज़रा थोड़ी थोड़ी बातें आपके सामने रखूँगा। तो पहली बात ये कि बुजुर्गी और फजीलत देने वाले कौन है? अल्लाह तबारक व तआला। तो रब्बुक यखलुकु मा यशा व यख्तार वमा काना लहुमुल खीरतु सुभानल्लाहि तआला मा युशरिकून। सूरह क़सस की आयत है। सीरत की एक मशहूर किताब है ज़ादुल माद, अल्लामा इब्न क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह सातवीं सदी के बहुत बड़े मुहद्दिस थे, बहुत बड़े आलिम थे, बहुत बड़े अल्लाह वाले भी थे। तो उन्होंने ये किताब लिखी है। तो किताब शुरू की ईसाइस रब्बुक यखलुकु मा यशा व यख्तार, ये आपका रब है जो चाहे पैदा करता है और जिसको चाहता है चुन लेता है। देख रहे बहुत सारी मखलूकात अल्लाह ने, फिर इंसान को असफल मखलूक बनाया, वलद करमना बनी आदम, हमने इंसान को करामत बख्शी इंसान, फिर इंसानों के अंदर से अल्लाह तबारक व तआला ने अंबिया कराम को चुन लिया। अंबिया कराम में से दो कितने अंबिया कराम, कितने 124,000 अंबिया कराम हुए, फिर उसके बाद उसमें 313 रसूल हुए, उन सारे रसूल में से हमारे रसूल को चुन लिया। देखिए अल्लाह ताला, ये अल्लाह ताला कर रहे हैं फजीलत देने वाले, कोई और नहीं। जो फजीलत अल्लाह ने आपको दी है वही फजीलत हम दें, अपनी तरफ से हम फजीलत की जो है डिग्रियां मत गणें। अपनी तरफ से फजीलत की डिग्रियां हम बना बना के देना शुरू कर देंगे तो गुलू हो जाएगा, जैसा कि किया। तो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत को खबरदार किया अब्दुल्लाह बिन उमर से रिवायत है, ला तुतरूनी कमा तरते नसारा, ला तुतरूनी, तुम मुझे इस तरह न बढ़ाओ न चढ़ाओ जैसा कि ईसाइयों ने नसारा ने अपने नबी ईसा अलैहि सलाम को बढ़ाया और चढ़ा दिया। इन्नमा अना अब्दुहु व रसूलहु, मैं उसका बंदा हूं उसका रसूल हूं। कुलु अब्दुल्लाह व रसूलहु, इसे ही बुखारी मुस्लिम के हदीस। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया? तुम मुझे इस तरह ना बढ़ाओ। कैसे बढ़ाया उन्होंने? अल्लाह ताला ने अपनी किताब में बहुत तफसील से फरमाया है, या अहलल किताब ला तगलु फी दीनकुम वला तकुलु अल्लाह इल्ला अल हक इन्नमा अल मसीह इब्न मरियम रसूलुल्लाह कलिमतु अल्का इला मरियम रूहुम मिन्हु। तो ईसाइयों ने उन्होंने अल्लाह ताला फरमाया अहले किताब अपने दिन में गुलू मत करो, अल्लाह के में कोई बात ना कहो सिवाय के। और ईसाइयों क्या थे? अल्लाह के बंदे थे, अल्लाह के कलमे से पैदा हुए थे, मरियम सलाम के बेटे थे। इन तहु सलासा, तीन कहना छोड़ दो, इन्नम अल्लाह इलाहु वाहिद, अल्लाह अकेला, ला इलाहा उसके सिवा कोई माबूद नहीं है, सुभानहू तआला मा युशरिकून, अल्लाह ताला पाक जो जो लोग उसका शिर्क कर रहे हैं। तो उन्होंने अपने नबी को क्या बना दिया? अल्लाह का बेटा बना दिया। तो आप सुनकर ताज्जुब करेंगे कि ये काम हमारे लोगों ने भी किया है।
शायद आपको मालूम है नहीं, हम जब पढ़ते थे मेडिकल कॉलेज के अंदर तो ऐसे लोग आया करते थे और जो है हम जाते थे सुनने के लिए, जो अल्लाह के रसूल की मोहब्बत का दावा करने वाले, क्या क्या साबित करते थे अल्लाह के रसूल, अल्लाह के रसूल आलिमुल गैब व शहादत हैं, ये जोरदार तकरीर होती थी, अल्लाह के रसूल जो है मुख्तार कुल हैं, अल्लाह के रसूल जो है फौकुल बशर हैं, अजीब अजीब तकरीरें थी सुनते थे, क्या हम तालिब इल्म थे सुनते थे। अब उसके बाद जो लोग बढ़ाते बढ़ाते कहाँ लेकर गए, बढ़ाते बढ़ाते कहाँ लेकर गए, ये बोलेंगे सिर्फ इसराइल पे कह रहे हैं कि अल्लाह के बेटे, तो उनका अकीदा जो तसलीस का अकीदा है, अल्लाह तबारक ताला बाप माँ और बेटा, अल्लाह तबारक ताला रूल कुदस और ईसा अलैहिस्सलाम, ये सर ट्रायंगल जो बनाया उन्होंने इसको तसलीस कहते हैं। तो हमारे लोग बोलिए क्या तस्वीर का धंधा लगाएंगे बेटे, खुद रसूल को खुदा बना नहीं, किस्सा खत्म हो जाएगा। तो देखिए उनके अशार में लिख कर लाया हूं, मोहम्मद मुस्तफा महशर में ताहा बन के निकलेंगे, उठाकर मीम का पर्दा होयदा होके निकलेंगे, हकीकत जिनकी मुश्किल थी तमाशा बन के निकलेंगे, जिसे कहते बंदा कुल व अल्लाह बन के निकलेंगे। जो अल्लाह के रसूल कह रहे हैं मैं बंदा और रसूल हूं, तो उनको उन्होंने क्या किया, यही वो अल्लाह, यही अल्लाह। कौन बोलने वाले, दीवाने मोहम्मदी, ये कोई अलट बात नहीं है, आप उसके पेज सफा नार सब जाके देख सकते हैं। ये अल्लाह के रसूल के चाहने वाले, जश्न करने वाले, जुलूस करने वाले लोग, मालूम है यही क्या आगे, अब सुनिए और, बजाते थे जो इन्नी अब्दहू की बांसुरी हरदम, मतलब कि मैं अल्लाह का बंदा हूँ, रसूल कहते थे अल्लाह के रसूल, है ना, तब क्या क्या फरमाया जा रहा है शेर में, क्या फरमाया जा रहा है, बजाते थे जो इन्नी अब्दहू, मैं अल्लाह का बंदा हूँ, उसका रसूल हूँ, ये बांसुरी बजाते थे, खुदा के अरश पर इन्नी अल्लाह को बैठी, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, क्या है ये इल्हाद है और कुफ्र है मेरे भाइयों। कौन कह रहा है, कोई गैर मुस्लिम नहीं कह रहा है, हमारा मुसलमान इस्लाम का दावा करने वाला हमारा आलिम कह रहा है, क्या उसके अफसोस की बात है। अवतार का नजरिया मालूम है आपको, ये नजरिया वहां पर मौजूद है, क्या आवाज बंद हो रही, आवाज आ रही, आवाज नहीं आ रही, आवाज आप लोगों को बाहर आवाज आ रही, हाँ। तो मैं ये कह रहा हूं, एक नजरिया है अवतार का नजरिया, कि जब दुनिया का निजाम बिगड़ जाता है, संसार का निजाम बिगड़ जाता है, तो भगवान क्या करता है, किसी का रूप धार के दुनिया में आता है, किसी का रूप धार के दुनिया में आता है, राम का, कृष्णा का, और जो है महावीर का, गौतम का, आके जो है दुनिया को सेटेलाइट करके फिर वापस चला जाता है, ये उनका नजरिया है। तो यही नजरिया है कि अल्लाह ताला क्या करें, वही जो मुस्तवी अरश था खुदा होकर उतर पड़ा मदीन के मुस्तफा होकर, जो अरश पर खुदा बन के बैठा था वही मुस्तफा बन के आया मदीने के अंदर। अब बोलेंगे कि आप इल्जाम लगा, नहीं फिर चलो दिखाओ मेरे, क्यों बराबर काम कर रहे हैं लॉर्ड स्पीकर, नहीं आवाज आ रही है, आ रहे आ रही, आप चलिए मस्जिद को ले जाऊंगा मैं, आप मस्जिद पर लिखा हुआ अना अहमदुन बिलामी, देखिए पहले बोल जुमला ही गलत है, अहमदुन पर दो पेश नहीं आते, मस्जिद के मेहसाब पर लिखा हुआ अना महमदुन बिलामी, अहमद हूँ बगैर मीम का, तो अहमद में से एक मीम निकाला, क्या बचता है, अहद बचता है, मैंने अल्लाह हूँ, मस्जिद के मेहराब पर लिखा हुआ है। क्या जहालत हमारी है, कैसी नादानी है, किस जगह हम पड़े हुए, कैसे कुफर में पड़े हुए हम लोग, किस इलाज में पड़े हुए, कोई बोलने वाला सोचने वाला किसी कान पर जो नहीं रखती है, क्या है, कैसा अकीदा है मुसलमानों का, ऐसा हो सकता है, तो तजुब है मुझे, वो तो अफसोस पड़ा है, ये हमने अपनी आंखों से देखा है, ये फर्जी बातें नहीं कर रहा हूं मैं, याद रखो हम बच्चे थे, छोटे छोटे बच्चे थे, उस वक्त हमको पढ़ाते थे, पढ़ाने वाले ऐसे उस्ताद थे बेचारे, विदेशी किस्म के उस्ताद थे, नामे अहमद के नए राज ने दिल छीन लिया, पर्दे मीम के अंदाज ने दिल छीन लिया, पूरे बलाएं लेले की कहती थी कमली वाले तेरे अंदाज ने दिल छीन लिया, तो नामे अहमद का नया राज है, अल्लाह जो अहमद था, अहद था, मीम का पर्दा होकर अहमद के रूप में दुनिया में आया था, देख रहे ये बड़ा दे इन्होंने, अरे तुम कहां लाया लेके बैठे, अल्लाह के बेटे वो लोग कह रहे हैं, अल्लाह क्या बेटे के, अल्लाह चाहे बस, ये सिर्फ फर्जी बात नहीं है, हमारे पास जो है एक बार वो ये हो गया, सुनामी भी थी ना मालूम, सब लगे यहाँ भी थी सुनामी, हर जगह भी थी, एक साहब डीसी थे मुस्लिम, उन्होंने जो है उसके लिए चंदा जमा करने के लिए कवाल को बुलाया,
उसको चंदा जमा करने लगे, कव्वाल को बोला, कव्वाल क्या गा रहा था? मोहम्मद के शहर में बेपर्दा खुदा है, मोहम्मद के शहर में बेपर्दा खुदा है। मोहम्मद के शहर कौन सा भाई? मदीना। तो बेपर्दा खुदा, पहले तो क्या बोले थे, मीम का पर्दा उड़ के आए थे अहमद, अब पर्दा निकल छोड़े, खींच लिए पर्दा हमारे लोग बेपर्दा रहो जी, कितने दिन पर्दे में रहते हैं बोले। तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बताएंगे जो है यही खुदा, वही जो मुस्तफ़ी रिश्ता खुदा होकर उतर पड़ा मदीना के मुस्तफ़ा होकर, देख रहे हैं। तो क्या कैसा बढ़ा दिया हमारे अपने रसूल को हमने, देख रहे हैं आप। पहले तो ये बस इतना कहते थे कि आलिमुल गैब शहादत हैं, हाजिर नाजिर हैं, मुख्तारिफुल हैं, नूर हैं, फला हैं, ये वो सब कहते थे। कहते कहते आपकी बोले ये सब क्या झंझट लगा लेके बैठे, खुदा बना के फिर किस्सा खत्म हो जाएगा। देखिए बुजुर्ग ये बुजुर्गी दी, क्योंकि मौजू हमारा क्या है मालूम है आपको, बादस खुदा बुजुर्ग तू किस्से मुख्तसर, अल्लाह के बाद कोई जात है तो आपकी जात, सबसे बड़ी जात आपकी है। आपका की सबसे बड़ी तारीफ क्या हो सकती है मुझे बताइए आप। अल्लाह के रसूल की सबसे बड़ी सिफत क्या हो सकती है? अब क्या सुनने के लिए जमा, मुझे मालूम नहीं क्या सिफत हो सकती है। मेराज जो इतना सबसे मोजिजात का मजमू है, मेराज कुरान मजीद जिंदा मोजिजा है, अल्लाह तबारक कुरान मजीद नाजिल कर रहे हैं और फरमा रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अनज़ला अला अब्दिल किताब वलम यजल लहू उजा, सारी तारीफ उस खुदा के लिए जिसने अपने बंदे पर किताब नाजिल की, इसमें कोई कजी नहीं है। तबारक नज़ल फुरकान अला अब्दिल लिए और फरमाया जा रहा है कि सूरह इसके अंदर जो है फुरकान के अंदर कि जो है बरकत वाली है वज़ात जिसने अपने बंदे पर जो है फुरकान उतारी। देख रहे हैं मेराज में आप पहुंचे हैं, क्या अल्लाह ताला यहां से ले जा रहे हैं आपको, सुभान अल्लज़ी असरा बि अब्दिहि, पाक है वज़ात जो अपने बंदे को लेकर गया, वाले जाने के फौहा इला अब्दिहि मा जाने के बाद भी बंदे पर वही की, मालूम है यहां जाते हो भी बंदे, वहां जाने के बाद बंदे हैं आप, खुदा नहीं बने। सबसे ऊंचा मकाम है तो अब्दियत का मकाम, जो आप मकाम जानना चाहते हैं बाद खुदा बुजुर्ग तो ये किसे मुख्तसर। बुजुर्गी क्या है? बुजुर्गी है कि जिस जो जिस जिंस का आदमी है उसकी सिफत क्या, हमको अल्लाह ने बंदा बनाया है, वमा खलकतुल जिन्न वलंस इल्ला लियाबुदून, देख रहा अल्लाह ने हमको बंदे ही के लिए बनाया है, जिस मकसद के लिए बनाया है उसमें जितना बंदा आगे बढ़ेगा, जितनी उसके अंदर जो है उसको जो है मेहनत करेगा, उसके अंदर कमाल हासिल करेगा, वही उसकी बुजुर्गी है। उससे अड़कर बुजुर्गी हो सकती है क्या बताए? बुजुर्गी नहीं हो सकती, खुदा बने बुजुर्गी हो सकती है, फरिश्ता बने तो बुजुर्गी हो सकती नहीं। बुजुर्गी इसलिए अल्लाह के रसूल रात रात भर ठहरते थे, पैरों पर वरम आ जाता था, तो साबा कराम सकते अल्लाह के रसूल अल्लाह ने आपके अगले पिछले सारे गुना माफ कर दिए हैं, आपको क्या जरूरत इतनी इबादत करने की? कहते हैं अफला अकून अब्दन शकूरा, क्या मैं शुक्रगुजार बंदा न बनूं? ये फरमाते थे, क्या मैं शुक्रगुजार, अल्लाह ने इतना बड़ा मकाम दिया मुझे, क्या मैं शुक्रगुजार बंदा न बनूं? ये फरमाते अल्लाह के रसूल। सिरत मुस्तफ़ा में मेराज के वाक़े के ताल्लुक से लिखा है कि अल्लाह तबारक व तआला पूछ रहे हैं हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, जब मेराज में आप पहुंचे सातों आसमानों की सैर हो गई, जो कुछ तफसीलात है ना मेराज की, वो तो बयान करने का मौका ही क्या है हमको। इसके बाद जो है मोबाइल किसका मिल रहा है, तो जो है ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके लिए कौन सा लकब और कौन सी सिफत सबसे आपको पसंद है मुझे बताइए। अल्लाह ताला पूछ रहे इमाम राजी के वाले से लिखा है, कौन सा लकब कौन सी सिफत आपको जो है बहुत पसंदीदा है? तो आपने फरमाया कि मुझे सबसे ज्यादा सिफत पसंद है अब्दियत है और तेरा बंदा होना है, अल्लाह के फरमा। तो मेरे भाइयों जो है अल्लाह के सबसे ऊंचा मकाम अब्दियत है, और फिर उसके बाद रिसालत, बंदों के लिहाज से रिसालत है, अपनी जात के लिहाज से अब्दियत। आप हमारे रसूल हैं, अभी मैंने आयत आपके सामने तिलावत की है, हमारा आपका रिश्ता कौन सा? ईमान का रिश्ता है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से हम पर जानना क्यों जरूरी है? कुरान में एक सूरत है सूरह अहज़ाब, तो अल्लाह तबारक तआला क्या फरमा रहे वहां पर, अ
النبی اولا بالمؤمن انفسهم النبی اولا بالمؤمن من انفسهم وازواجهم نبی ایمان والوں پر ان کی جان سے زیادہ اولا ہے. یہ عربی لفظ ہے. اب تفسیر, ایک تفسیر صف التفاسیر, تمام صف خلاصہ ہے. عرفوا عاتفوا احق بهم من انفسهم فی کل شئ من امور الدنیا والآخرہ. کیا فرمایا جا رہا ہے, ذرا غور سے سنیے آپ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایمان والوں پر ان کی جان سے زیادہ اولا ہیں, بہت زیادہ رحم کرنے والے ہیں, بہت زیادہ ان پر جو ہے شفقت کرنے والے ہیں, بہت زیادہ حق رکھنے والے ہیں. حق کو کہاں, کس میں والے, من انفسم, تمام چیزوں کے اندر, دین و دنیا کے سارے معاملات کے اندر نبی کا جو حق ہم پر ہے ہمارا حق نہیں ہے, یہ حق ہے. اس لیے ہم کو جاننا کی ضرورت ہے. کیوں جاننا ہے ہم لوگوں کو, کیا بات ٹاپک آپ رکھے ہیں, کیا جاننا, کیا جاننا ہے ہم لوگ. آپ پر جو ہم ایمان رکھتے ہیں اس کا یہ حق ہے. ہم پر ہماری جان کا حق نہیں, جو نبی کا حق ہم پر ہے. تو فرمایا جا رہا ہے حق بھیم من انفسہم فی کل شئ من امور الدنیا والآخرہ, دین اور دنیا کے سارے معاملات کے اندر جو ہے نبی کا حق چلے گا ہم پر, ہمارا حق نہیں چلے گا. معلوم یہ نبی کا مقام ہے, کسی کا مقام نہیں ہو سکتا. میری جان کا مجھ پر جو حق ہے وہ نہیں, لیکن نبی کا حق ہوا. تو شاید آپ کو معلوم ہے کہ آیت نازل ہوئی تھی حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ کے نکاح کے بارے میں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے اپنے آزاد کردہ غلام تھے زید سے کہا, زید کے بارے میں ان سے کہا کہ پیغام بھیجا اپنی سگی پھوپھی زاد بہن سے زینب رضی اللہ تعالیٰ سے. کہا کہ انا من ائمۃ القریش, ہم قریش کے سردار لوگ ہیں, اونچے خاندان کے ہیں. لا ارضی لنفسی, میں اپنے اس کو پسند نہیں کرتی. ان کے بھائی سے کہا کہ اللہ کے رسول, ہم تو جو ہے قریش کے لوگ ہیں, وہ تو آپ کا آزاد کردہ غلام ہے, آپ کیسے پیغام دے رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ناز کیا ناز, اللہ تعالیٰ نے وما کان للمؤمن ولا مؤمنہ اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيرۃ من امرهم. کسی ایمان والے مرد عورت کو یہ اختیار نہیں ہے, جب اللہ رسول کسی معاملے میں فیصلہ کر دے تو پھر اپنے اختیار چلائے. اختیار چلنے کا مطلب ہی کیا ہے, نافرمانی. ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبینا, جو اللہ رسول کی نافرمانی کرے گا کھلی گمراہی کی طرف ہو جائے گا. دیکھ رہے ہیں, ذاتی مقوتی, میرا ذاتی مسئلہ ہے, کہہ سکتے تھے, کہ وہی کہہ رہے تھے نا, ہمارا ذاتی مسئلہ ہے, میں اس کو پسند نہیں کرتی, یہ نہ کہہ رہی تھی. ان کے بھائی بھی نے کہا ہم نہیں پسند کرتے, تمہارا ذاتی مسئلہ نہیں, اللہ کے حکم دے رہے. کیا حق چل رہا ہے اللہ کے, دیکھ رہے ہیں آپ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حق کیا چل رہا ہے. جب آپ نے ان کو نبی مان لیا ہے, یہ حق چل رہا ہے ان کا. دونوں حضرت زینب کا نکاح حضرت زید سے کر رہے تھے, اللہ کے رسول کر رہے تھے, دونوں نے سرنڈر کر, دونوں بل جھک گئے, اللہ کے رسول جہاں آپ کی مرضی کر دیجیے. ان کے بھائی بھی آ گئے, اللہ کے رسول جہاں آپ کی مرضی آپ کر دیجیے, ہم تیار ہیں. دونوں بھی تیار ہو گئے. یہ اور بات ہے, نبھا نہیں ہوا طلاق کوئی اور بات ہے. یہ ایمان کا تقاضا کیا ہے, یہ آیت اوپر ہے, اس کے بعد پھر یہ مسئلہ آ رہا ہے. النبی اولا بالمؤمن من انفسهم وازواجهم واطهم اولو الارحام بعضهم اولى بالمعروف في كتاب الله كان ذلك في الكتاب المستور روایت ہے. تو نبی ایمان والوں پر ان کی جان زیادہ حق رکھنے والے, نبی کا ہم پر وہ حق ہے جو ہمارا بھی حق نہیں. جو آیت میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی سورہ نساء کی آیت, اس کے بارے میں تفاسیر میں آتا ہے, ان زمرت ان رجلین اختصما الى النبي صلى الله عليه وسلم فقضى للمبطل. دو آدمی اپنا جھگڑا لے کے گئے اللہ کے پاس, دو آدمی اپنا جھگڑا لے کے چلے گئے, ایک جو ہے جو بظاہر مسلمان تھا اور ایک یہودی تھا, بظاہر مسلمان منافق تھا وہ. جب اللہ کے رسول نے جو حق پر تھا اس میں فیصلہ کر دیا, یعنی یہودی حق پر تھا اس میں فیصلہ ہو گیا, اس کے حق میں فیصلہ نہیں ہوا, اس کو بیچے نہیں ہوئے. کہا کہ نصب الى ابی بکر صدیق, ذرا ابی بکر جا کے پوچھیں گے چلو گا. یہ جو منافق تھا اس نے کہا, ابو بکر صدیق کے پاس چلے گئے. وقال الذي قضى له, جس کے حق میں فیصلہ ہوا تھا, کہا کہ دیکھو ہم وہاں گئے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں گئے تھے, قضى لي علی, انہوں نے میرے حق میں فیصلہ کر دیا, یہ مان رہا ہے. انہوں نے کہا کہ تمہارا وہی انتما علی ما قضى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, تمہارا وہی فیصلہ جو اللہ کے رسول نے کیا, میں کوئی نیا فیصلہ نہیں کرتا. پھر باہر نکلے, فابا ان يرضى صاحب, اس کو پسند نہیں آ رہا تھا اللہ کے کا فیصلہ, جو منافق تھا اس کو فیصلہ ہی پسند نہیں آ رہا تھا, باہر آ گیا. کیا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ, عمر بن خطاب کے پاس لے جائیں گے.
वहां भी चले गए। قال الذي مقضي له قد قسمنا النبي صلى الله عليه وسلم فقضى لي الف ابا يرضى, जिसके हक में फैसला हुआ था उसने कहा कि हम जो है ना, यहूदी ने कहा कि हम अभी हुजूर सल्लम के पास गए थे, वहां तो अल्लाह के रसूल ने मेरे हक में फैसला किया और ये नहीं मान रहा है। फसाल उमर उनसे पूछा, क्या भाई बात ऐसी है ना, क्या बात, जो ये आदमी कह रहा है कि तुम वहां गए थे, अभी तो तुम्हारा फैसला हुआ है और ये तुम नहीं मान रहे, उसके हक में फैसला तुम नहीं मान रहे। हाँ कदाली ठहरो। दखल उमर मंजिल लहू, अपने घर चले गए, अंदर रूम में चले गए, बाहर बैठे थे, अंदर चले गए, तलवार लाई और उसका सर कलम कर दिया, जो अल्लाह का फैसला नहीं मानता उसका फैसला इस तरह से। उसके बाद वायत नाज़िल हुई, फला व रब्बिक ला युमन हत्ता युहक्किमक फीमा शजरा बैनहुम सुम्मा ला यजिदु फी अन्फुसिहिम हरजन मिम्मा क़ज़यत व युसल्लिमू तस्लीमा। खुदा की कसम, अल्लाह अपनी कसम खा के कह रहा है, कसम किस लिए खाती, गवाही के लिए। हम गवाही दे रहे हैं कि अल्लाह एक है, अल्लाह के साथ कोई माबूद नहीं है, लेकिन अल्लाह क्या गवाही दे रहा है, देखो तुम ईमान वाले नहीं है। वही जाकल मुनाफिकून कल नशद इनक रसूलुल्लाह, मुनाफिक ना के गवाही देते हैं कि आप अल्लाह के रसूल नहीं है। वल्लाहु यालम इनक रसूल, अल्लाह खुद जानता है अल्लाह, वल्लाहु यशहदुल मुनाफिकीन लकाज़िबून, अल्लाह गवाही दे रहा है कि लोग झूठे। अल्लाह की गवाही, अल्लाह ये कह रहा है, कसम किसी लिए खाई जा रही है, अल्लाह अपनी कसम खा के कहते हैं फला व रब्बिक, ये ईमान वाले नहीं हो सकते, कब नहीं, कब तक नहीं हो सकते, हत्ता युहक्किमुक फीमा शजरा बैनहुम, सारे मसाइल के अंदर जो अल्लाह के फैसला कराओ। एक शिक है, दूसरी शिक वाला ये जो फी अनफुसिहिम हरजन मिम्मा कज़ा, जो फैसला भी अल्लाह के कर ले उसके बारे में तुम्हारे दिल में तंगी ना आए, तुम्हारे दिल में तंगी आ गई, समझो ईमान रुखसत हो गया, वो सलीम तस्लीमा अल्लाह के खुशी वो कबूल कर लो। देखो आज हमारा हमारा ईमानी ताल्लुक अल्लाह के से कितना। तो मेरे भाई ये है, ये मकाम अल्लाह ने आपको दिया है, किसी को दिया है मकाम, अल्लाह ताला अतीउल्लाह, अल्लाह के रसूल की इताअत करो, उसके रसूल की इताअत करो। कुरान में जगह जगह आता है अतीउल्लाह अतीउ रसूल वला तुतीउ अमालकुम, अल्लाह के इताअत करो, उसके रसूल की इताअत करो। अल्लाह की इताअत कैसे करेंगे जरा मुझे बताओ, अल्लाह की इताअत करने का तरीका है रसूल की इताअत। खुद कुरान कह रहा है सूरह निसा में अल्लाह तबारक ताला फरमा रहे हैं, मैं युति रसूल फकद अताल्लाह वमन तवल्ला फमा अरसलनाक हफीजा, आयत नंबर 80 सूरह निसा की। जिसने रसूल की इताअत की उसने अल्लाह की इताअत, जो जगह जगह आता है अल्लाह की इताअत करो, रसूल की इताअत करो, दो इताअतें नहीं है, मालूम है आपने दो ही समझेंगे आप, एक ही इताअत है रसूल की इताअत। इसने रसूल की इताअत किसने, अल्लाह की इताअत, अल्लाह की इताअत कैसा करना बताओ, सवाल आता ना, रसूल की इताअत करने से अल्लाह की इताअत हो जाएगी, क्या समझे, रसूल की इताअत करने से अल्लाह की इताअत हो जाएगी, और कम हो सकती हो, उसके बाद हो ही नहीं सकती। ये मकाम अल्लाह ने उनको दिया। जो लोग तकसीम करना चाहते हैं अल्लाह रसूल के दरमियान, जैसा कि फिरका था जो जो मुनकिर हदीस का फिरका था, अल्लाह रसूल को फाड़ दिया, उसको जुदा कर दिया, उनके बारे में क्या फरमाया जा रहा है, हदीसों का इनकार करने वाले लोग, सुन्नतों का इनकार करने वाले लोग, जिसने अल्लाह के रसूल के अहदीस को इनकार कर दिया, बिल इजमा काफिर है, बिल इजमा बगैर किसी शक के, आप समझो लोग ये वो अहले कुरान है, कहे के कुरान क्या है, अहले कुरान क्या समझ लिया, अहले कुरान क्या होता है। अल्लाह ने अपने को भेजा वंजल नहीं लेकर जिक्र ली तुबिलिम, हमने जिक्र आपकी तरफ नाजिल किया है ताकि आप इसका मतलब इनको समझाएं। अल्लाह के लिए क्या बना दिया था हम लोगों ने, मालूम है, पोस्टमैन बना दिया था, जब पोस्टमैन आता है खत देता है आपका खत, आप खत पढ़ लो अपना, ये नहीं हैसियत नहीं थी रसूल सल्लम, रसूल के माने में पोस्टमैन के क्या होना है, रसूल का मकाम क्या, अभी आपने देखा रसूल का मकाम, अभी आपने देखा, अभी मैं आपको आयत लेख सुनाता हूँ, अभी आयत सूरह हूर में अल्लाह ताला क्या फरमा रहे, قل اطيع الله واطيع الرسول اللہ کی اطاعت کرو اس کے رسول کی اطاعت کرو فین تولوا اگر تم منہ پھیر لو فینما علی ما حمل علیکم ما حملتم تم پر جو ذمہ داری لگی تم سے اس کو سوال ہونے والا ہے جو ان کی ذمہ داری ہے ان سے سوال ان کی ذمہ داری پہنچا دینے کی اللہ پاک اللہ کیا فرما رہے وین تطیعوا تهتدوا اگر تم رسول کی اطاعت کرو جب تمہیں ہدایت ملے گی تمہاری ہدایت کا دارمدار رسول کی اطاعت پر ہے کہاں ہے تم لوگ रसूल को पोस्टमैन बना के रख दिया तुम लोगों ने, रसूल का महज एक पोस्टमैन, क्या भाई हमारा खत बड़े इत्मीनान से मुनकिर हदीस जो है ये बयान करते थे, क्या रसूल का पोस्टमैन जी, नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक,
क्या फरमाया अल्लाह ताला, वही तुती होता है तदु रसूल की तुम इताअत करोगे जब तुमको हिदायत मिलेगी। जिसने मैं उती रसूल फकत आता अल्लाह, जिसने रसूल की इताअत करनी अल्लाह की इताअत, समझे आप, ये मकाम अल्लाह ने उनको दिया। सूरे हुजरात, हुजरात के माने कमरे, अजवाज मुतरात के कमरे बने थे मस्जिद के बाजू, उसी से एक सूरत मासूम है। सूरत शुरू होती है अय्युल्लज़ीना आमनू ला तुक़द्दिमू बैने यदिल्लाहि व रसूलिही वत्तक़ुल्लाह इन्नल्लाह समीउन अलीम। ऐ वो लोगों जो ईमान लाए हो, अल्लाह रसूल के आगे पेश कदमी मत करो, अल्लाह से डरते रहो, अल्लाह सब कुछ सुनने वाले और जानने वाले। फिर आज दूसरी आयत शुरू होती है अय्युल्लज़ीना आमनू ला तरफ़ू असबातकुम फ़ौक़ सौतिन नबी वला तजर लहू बिल्कौल कजहरि बाज़िकुम लिबाज़िन अन तहबता आमालकुम अंतुम ला तशऊरून। ऐ ईमान वालों, अपनी आवाज़ को नबी की आवाज़ से बुलंद न करो और नबी से इस जोर से बातें न किया करो जैसे तुम एक जोर से बातें करते हो, कहें तुम्हारे आमाल अकारत हो जाएंगे और तुमको इसकी खबर भी ना हो। क्या बात फरमाई जा रही है, तुम्हारे आमाल अकारत कब होते हैं? आमाल अकारत कुफर के बाद, ये आमाल अकारत होने कब है? आदमी मुर्तद हो जाता है कब? जब भी आमाल अकारत होने, कई कमाल अमाल अकारत, कोई दूसरा नहीं मालूम। क्या नबी को मकाम दिया अल्लाह ताला ने, इसका जो है शान नज़ूल है। अन अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर फरमाते हैं قدم رقم من بني تميم فقال ابو بكر الصديق يا رسول الله امر قلق بالمابر فقال عمر يا رسول الله امر قلق بالمابر اقرب بن حبس فتمارا فارتفت اصواتهما فانزل الله تبارك وتعالى يا ايها الذين امنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله हजरत जो है उबकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु रसूल बहुत आया, बातचीत भी बैठ हुए, जो कुछ होना हुआ उसके बाद अल्लाह ने कहा कि अल्लाह रसूल ये काका बिन माबत जो आदमी है उसको आप अमीर बना दी, तो उमर अल्लाह रसूल अकरा बिन इसको बना दी, तो अल्लाह के रसूल हैं एक ये बोल रहे हैं कि बोल रहे हैं। तो अबू बकर सिद्दीक ने कहा महारत तेला खिलाफी, तुम जो मैं बोला उसके खिलाफ बोलना चाहते हो और कुछ ना, तो अरे तुम महारत तो खिलाफी, मैं खिलाफ नहीं बोल रहा हूँ, मैं बेहतर समझ रहा हूँ कि आदमी मुनासिब है, बस इतना ही सामने पेश आया। ये दोनों बातें कर रहे थे, इनकी आवाज़ें नबी की आवाज़ पर बुलंद हो गई, तो अल्लाह ने आयत नाज़िल फरमाई नबी की आवाज़ पर अपनी आवाज़ बुलंद न करो, नबी से जोर से ना बोलो जैसे तुम इसमें जोर से बात किया करते हो, कहे तुम्हारे अमाल अकारत जाएंगे फिर तुम उसको खबर भी ना होगी। ये देखो कैसी परेशानी की बात है, तुम्हारी आवाज बुलंद होने से नबी को इजा होगी, कैसा भाई? तो कुफर तो एक इख्तियारी चीज है ना, तो यहां मसला आता है। तो हमारे उलमा ने लिखा है कि ये जो आवाज बुलंद करना है बेअदबी जाहिर करता है, मतलब नबी को क्या मकाम दिया अल्लाह ताला ने, देख रहे हैं उनकी आवाज पर हमारी आवाज बुलंद हो जाए हमारे अमल अकारत चल जाएंगे। तो एक सहाबी साबित बिन कैस, यायत नाज़िल भी घर में बैठे रहे, जलस भी बही थी इतसबान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बैठे रहे बाहर निकलना छोड़ दिया। अब उनकी फितरी आवाज बुलंद थी, बाजलों की आवाज पस्त होती है बाजलों की बुलंद होती है, उनकी आवाज फितरी तौर पर जो है बुलंद थी। तो अल्लाह के उसने उनके जो जो कबीले के सरदार थे साथ से माशानो साबित अरे अश तक वो पूछे क्या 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 हाल है उसका, क्या नहीं आ रहा मजलिस को, नहीं आ रहा कि बीमारी मारा होगा कि। फिर सैयद आते हैं आके पूछते हैं कि अल्लाह के सिर्फ पूछ रहे भी तुमको तुम्हारा क्या हाल है कि बीमार हो गया, पूछ रहे हैं अल्लाह के रसूल ने कहा कि कद अलिम, तुम जानते हो ये आयत ऐसी नाजिल हुई, अपनी आवाज़ को नबी की आवाज़ से बुलंद न करो वरना तुम्हारे अमल अकारत जाएंगे, और तुम जानते हो इन्नी अरफुकुम अस्वातन, तुम सबसे मेरी आवाज़ बुलंद है, मेरे अमल अकारत चले गए, बस रात दिन रोते बैठे हैं घर में। सिर्फ आमाल अकारत कब जा रहे हैं जबकि आवाज बुलंद हो रही है, नाफरमानी का क्या नतीजा निकलता है जरा मुझे बताइए, अल्लाह के रसूल के नाफरमानी का क्या नतीजा निकलता है आप बताइए मुझे, किसकी आवाज बुलंद हो रही है? गैर शरीरी तौर पर वो भी आवाज बुलंद हो रही है, तो ये हाल है
शौरी तौर पर आपकी खिलाफ वर्जी कर रहा है, शरीयत की खिलाफ वर्जी करने वाले क्या अंजाम होता है आपने मुझे बताई, क्या अंजाम होना चाहिए आपने, क्या मकाम दिया अल्लाह ताला ने अपने नबी को, उनकी आवाज पर अपनी आवाज बुलंद नहीं कर सकते, उनकी नाफरमानी करके कहां जी सकते हैं। कुल उम्मत की कुल जन्नत इल्ला मन अबा, मेरी सारी उम्मत जन्नत में जाएगी सिवा जो मेरा इनकार करने वाला है। मेरी सारी उम्मत जन्नत सिवाय जो मेरा इनकार करने वाला है। कील मन या बा या रसूल अल्लाह, मुझे इनकार करने वाला कौन है, मन अतानी दखल जन्नत व मन असानी फकद अबा, जो मेरी इताअत करने वाला है वो जन्नत में जाएगा, जो मेरी नाफरमानी करने वाला वही मेरा इनकार करने वाला है। क्या कितनी हमारे नाफरमानी चली हुई है, मालूम है कि नबी की सुन्नत है, इसके बावजूद भी हम सब सुन्नतों को जो है पामाल करते हैं हमारी जिंदगी मतलब। बहुत से लोग अब हज को परसों जाके आए, बहुत सारे लोग बताए हम हज को गए थे, उम्रे गए थे भाई, उसमें जो है 90% लोग थे जो सुन्नत रसूल से महरूम थे। उस घर में अल्लाह घर में जा रहे हैं तुम लोग, कहाँ जा रहे हैं, नाफरमानी करते हुए जा रहे हैं, क्या है उसके घर में उसकी नाफरमानी करते हुए जा रहे हैं लोग, कितने अफसोस की बात है ना। क्या वो गालिब तो शायर भी कहता है, काबा किस मुंह से जाओ गालिब, शर्म तुमको मगर नहीं आती। एक रिल शायर कह रहा है, किसी किसी पति पति की बातें करा दे, क्या मुंह के लिए जा रहे हो तुम लोग, कितने अफसोस की बात है ना। अल्लाह के रसूल के बारे में थोड़ी सी बदगुमानी, थोड़ी अब यहां जो बात आ रही है कि जो है गैर शूरी तो हुआ तुम ला तशरून, फिर दूसरा गुरु था इन लजीन यगुजून अस्वातुम इंद रसूलिल्लाह, ان الذين يغضون اصوات عند رسول الله اولئك جنات الله قلوب للتقوى لهم مغفرت مجد نذير, جن لوگوں کے جو لوگ اپنی آواز کو نبی کی آواز پر پست کرتے ہیں۔ اس کے بعد ابو بکر صدیق کہتے ہیں علی تو یا رسول اللہ لا اتكلم الا كالاخيل اسرار الا كرسول, میں نے قسم کھا لی آپ سے اس طرح باتیں کروں گا جیسے کوئی راز کی بات کہتا ہے کان میں سے بات کروں گا۔ وما يسمع عمر من بعد ذلك الا يستفهم, उमर रज़ी अल्लाह अन्हु होता है कि अल्लाह पूछते उमर क्या करो, जरा जोर से बोलो, मैं सुन रहा हूँ तुम्हारी बात सुनाई दे रहा हूँ। ये दोनों तो बाजू रहने वाले थे, मेरे दो आसमानी वजीर हैं, दो मेरे दुनियाई वजीर हैं, अबू बकर सिद्दीक और उमर को आप कहते दुनिया के दो वजीर हैं, जिब्रील और मिकाइल मेरे जो है आसमानी वजीर, इतने बाजू बाजू रहने वाले। तो अबू बकर सिद्दीक ने रज़ी अल्लाह अन्हु कहा कि मैंने कसम खाई है कि मैं ऐसे बात करूँ कोई राज की बात कहता है वैसे बात करूँगा आपसे। इसके बाद हजरत जो है उमर रज़ी अल्लाह अन्हु से जब बात करते तो जो है अल्लाह को पूछना पड़ता है कि उमर जरा जोर से बोलो, सुनाई दे रहे हैं तुम क्या बोल रहे हो। अब वो साहबी जो अंदर होते बैठे थे जाके बोले अल्लाह के रसूल रो रहा है, इसका हाल बहुत बुरा हो गया है। तो क्या अमा तर्जा अन तईश हमीदन व तक्तुल शहीदन व तक्तुल जन्नत, जाके सुना दो उसको जन्नत की बशारत दो, उसे कहो क्या वो नहीं चाहता कि जो है एक अच्छी जिंदगी उसकी बसर होगी, शहीद की मौत उसको मिलेगी और जन्नत में चला जाएगा। कि मैं अल्लाह के रसूल की बचा से बहुत खुश हूं, कभी आवाज बुलंद नहीं की उसके बाद उन्होंने। तो आप देख रहे हैं कि जो है किस तरह अल्लाह के रसूल सल्लम का अदब उन्होंने मलहूज रखा, एक एक बात पर जो है अपनी जान निसार करने के लिए तैयार रहा करते थे सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो अल्लाह ने मकाम दिया, एक अब्दियत है उसकी मिसाल है नबूवत, आप बंदे भी हैं और रसूल भी, बस ये दो हिस्सों से हमको कलाम कर। अल्लाह के लिहाज से देखा जाए तो अब यह सबसे बड़ा मकाम है, बंदों के लिहाज से सबसे बड़ा ऊंचा मकाम है। लोग बैठे बातें कर रहे थे सबा कराम कि अल्लाह ताला ने जो है इब्ने अब्बास रिवायत करते हैं कि सबा कराम बैठ के बातें कर रहे थे कि जो है एक ने कहा कि जो है इन्नला तखज़ इब्राहिम खलीला, अल्लाह ताला ने इब्राहिम सलाम खलील बनाया। उसने कहा कि अल्लाह ताला ने इब्राहिम मूसा अलैहि सलाम से बातें की तो कल्लम अल्लाह मूसा तकलीमा, उसने कहा कि अल्लाह ताला ने जो है ईसा अलैहि सलाम को रूहुल्लाह बनाया, और कहा कि अल्लाह ताला ने आदम अलैहि सलाम को इस्तफा आदम अलैहि सलाम को अल्लाह ने चुन लिया। अल्लाह के बेटे सुन रहे थे, कहा कि तुमने कुछ कहा, मैंने सब सुना है और सब सही है। फिर कहा कि जो है बेशक इन्नला इस्तफा
ان اللہ اتخذ ابراہیم خلیلا وکذلک، یہ بات صحیح ہے، یہ اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو اپنا خلیل بنایا. اور کلم اللہ موسیٰ تکلیما، بے شک یہ بات بھی صحیح ہے کہ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام سے کھل کر بات کی، کلم اللہ موسیٰ تکلیما، اور بے شک عیسیٰ علیہ السلام جو ہے روح اللہ کلمۃ اللہ، بے شک اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو چن لیا تھا، یہ تو سب ہے. اللہ نے مجھے حبیب بنایا، اللہ نے مجھے حبیب کا مقام دیا ہے، وہ کسی کا مقام نہیں دیا، معلوم سب سے بڑا اونچا مقام حبیب کا. پھر اس کے بعد اللہ کے رسول نے فرمایا لا یؤمن احدکم حتا یکون احب الیہ من ولدہ والد والناس اجمعین، کوئی تمہیں ایمان والا نہیں ہو سکتا یہاں تک کہ میں اس کے نزدیک اس کے بچوں سے، اس کے ماں باپ سے، سارے انسانوں سے بڑھ کر جو ہے پیارا نہ ہو جاؤں. دیکھو اللہ تعالیٰ کیا فرما رہا ہے، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ یغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور رحیم. اللہ کے حبیب ہیں، اللہ کے پیارے، آپ اللہ کے پیارے ہونا ہے تو رسول کی پیروی کرو. دیکھا کیا مقام ہم کو حاصل ہو رہا ہے، اللہ کے پیارے ہونے کا مقام ہم کو ملے گا، اللہ کے محبوب ہونے کا مقام ہم کو ملے گا. کیا مقام اللہ نے اپنے رسول کو دیا ہے، دیکھ رہے حبیب کی اتباع کرنے پر کہہ رہے کہ تم بھی اللہ کے پیارے بن جاؤ گے. یہ نہیں کہا کیا اللہ کے پیارے بننے کے لیے رسول کے طریقے پر چلنا پڑے گا ہم کو، معلوم قل ان کنتم تحبون اللہ، اگر تم واقعی اللہ سے محبت کرتے ہو فتبعونی میری پیروی کرو، میری اتباع کرو. یحببکم اللہ تم سے پیار کرے گا، وہ یغفر لکم ذنوب اللہ تمہارے گناہ کو معاف کرے گا. پھر آگے دوسری آیت میں وطیب اللہ و رسول، اطاعت کرو اللہ کے رسول کی. فَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْكَافِرِينَ، اللہ تعالیٰ کافر، کیا اطاعت اور فرما برداری کا راستہ ہے، ذرا راستہ نہ فرمانے کا راستہ ہے. تم اطاعت کرو اللہ کے رسول کی، ایک ہی اطیعوا ایک ہی چھ معلوم، تو اطیعوا نہیں، وہاں پر اطیعوا کا جو لفظ آیا ہے دو اطیعوا، اطیعوا اللہ واطیعوا رسول نہیں ہے، اطیعوا اللہ و رسول، ایک ہی اطاعت کے دونوں کو جمع کیا گیا ہے معلوم. فَإِن تَوَلَّوْا تم منہ پھیر لو گے تو بے شک اللہ تعالیٰ جو ہے کافر لوگوں کو پسند نہیں کرتا. دو ہی راستے، ایک تو ایمان کا راستہ ہے، ایک کفر کا راستہ ہے. ٹھیک ہے، کیا مقام اللہ نے اپنے حبیب کو دیا ہے. تو بازق خدا بزرگ تو ہی قصے مختصر، کیا مقام اللہ نے دیا، کسی کو دیا ہے مقام ہے؟ محبت کا مقام کسی کو حاصل ہے؟ اللہ کے رسول کو حاصل ہے، کسی اور کو نہیں. کسی کی پیروی پر ہے کہ بتاؤ بھائی، کسی کی پیروی کرنے سے اللہ پیار کرے گا اگر کہے بتاؤ، صرف اللہ کے رسول کی پیروی کرنے پر. ہاں جو اللہ کے رسول قریب قریب ہے وہ اور بات ہے، اللہ کے رسول کے بارے میں تھوڑی سی بدگمانی، اللہ کے بارے میں بدگمانی بھی کفر ہے، ہمارے رسول کے بارے میں بدگمانی بھی کفر ہے. بدگمانی کر کے آدمی ہلاک ہو جائے گا. ان صفیت زوج نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان نجات الى رسول صلی اللہ علیہ وسلم فی المسجد فی الاعتکاف فی الاشر الاقبر من رمضان. حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ ام المومنین ہیں، اللہ کے رسول رمضان کے اعتکاف میں ہیں تو اللہ کے رسول سے ملاقات پوچھنے کے لیے آ گئے. سب لوگ حجرات جو ہیں بازو لگے ہوئے تھے نا، کمرے بازو لگے ہوئے تھے تو آ کے کچھ پوچھی. فتحزت عندہ ساعۃ، کچھ بات پوچھی اور پھر اٹھ کر چلی گئی. ثم قامت فتنقلب، اللہ کے رسول اٹھ کر کھڑے ہو گئے وہاں تک مسجد کے دروازے تک پہنچانے کے لیے. فبلغ باب المسجد عند باب ابی سلمہ، تو ابو سلمہ کا جو ام سلمہ کا جو دروازہ تھا وہاں تک مسجد کے احاطے کے اندر رہنا ہے، اعتکاف آدمی کو باہر نہیں جانا ہے، مسجد کے احاطے میں رہنا ہے اس لیے باہر نہیں جانا ہے، وہاں تک چلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. فمر رجلان من الانصار، دو آدمی انصار کی جا رہے تھے، انہوں نے آپ کو سلام کیا. فرمایا اللہ رسول تم ٹھہرے رہو. کہا کہ یہ زوجتی صفیہ بنت ہوئی بن اختب، کہا کہ میری بیوی ہے یہ جو آئی تھی عورت، آپ ان کو پہنچا رہے تھے نا، ادھر سے پہنچا رہے تھے، دو آدمی نے دیکھ لیا کہ اللہ کے رسول کوئی عورت آئی ہے اعتکاف میں، تو انہوں نے کہ کون تھی یہ عورت جو ہے، ام المومنین صفیہ ہے ہوئی بن اختب ان کی بیٹی ہے جو ابھی کچھ پوچھنے کے لیے آئی تھی اور جا رہی ہے. تو اللہ ان کو بہت یہ دکھا کہ اللہ سبحان اللہ یا رسول اللہ قبر علیہ ان پر تو گرام گرا لکھ لو، آپ ایسا کیوں بول رہے ہیں، آپ ایسا کیوں کہہ رہے ہیں، ان کو گرا گزرا. تو اللہ کے کیا فرمایا معلوم ہے، ان شیطان یب لوگ من الانسان مبلغ الدم وانی خشیت ان یقذف فی قلوبکم شیئا فتو لکا، مجھے ڈر ہوا کہ کہیں شیطان تمہارے دل میں میرے بارے میں کچھ ڈال دے اور تم ہلاک ہو جاؤ.
शैतान मेरे बारे में क्या देते हैं बेटे, एक औरत आपको बात करके चली गई, ये हो सकता है नहीं, तुम्हारे दिल में बदगुमानी पैदा हो सकती मेरे बारे में और तुम हिला हो जाओगे, इसलिए मैं बोल रहा हूं और कुछ नहीं, मुझे क्या है? देखा क्या मकाम है? आप जो है बुजुर्गी चाह रहे हैं अल्लाह के रसूल की, बादस खुदा बुजुर्ग तरीके से मुख्तसर, किसके बारे में बदगुमानी करने के बाद में क्या होता है भाई? मैं आपसे बदगुमाना कुछ होने वाला नहीं, वो दस गुना होगा और क्या हो सकता है? बदगुमानी के बाद यहाँ आदमी काफिर हो जाएगा, हिलाक हो जाएगा, मतलब अल्लाह से बदगुमानी और अल्लाह के से बदगुमानी, ये मकाम किसी को आता हुआ? किसी को नहीं हुआ, अल्लाह के रसूल को हुआ। उनकी बदगुमानी के बाद हमारा कोई ठिकाना नहीं, याद रखो अल्लाह की बदगुमानी के बाद। इसी तरह सारे अंबिया कराम के बारे में कोई कमेंट नहीं कर सकता, मूसा अलैहिस्सलाम वहां क्यों गए, ईसा अलैहिस्सलाम ऐसा क्यों करे, ये सब जो है कुफर के जुमले हैं भाई, क्या मालूम आपको? देखो दो ऐसे गुनाह हैं जिससे जिसका करने वाला कभी नजात नहीं पाएगा, कुफर और शिर्क, इससे बचो, तो मौका हमारा नहीं है बोलने का, टाइम नहीं। और उसके अलावा जितने अल्लाह ताला माफ कर दी, कुफर तो ईमान की जिद है, शिर्क तौहीद की जिद है, ये दो गुनाह से आदमी बचेगा तो उसकी नजात हो जाएगी इंशाअल्लाह तबारक व तआला। पूरी उम्र कट जाती है दीन का काम करते हुए, कुफर भी मालूम नहीं, शिर्क मालूम नहीं, क्या हासिल किया आपने बताइए? तो अच्छा मैं आखिरी बात आपको कहने जा रहा हूँ, हाँ, अब्दुल्लाह बिन मुगफ्फल रज़ी अल्लाह तआला ने कहा, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم अल्लाह फी असहाबी, अल्लाह जरूर मेरे असहाब के बारे में, अल्लाह अल्लाह फी असहाबी, दूसरी मरतबा मेरे असहाब के बारे में तुम अल्लाह से डरो, वमन अहब्बहुम फबिहुब्बि अहब्बहुम, उनसे कोई मोहब्बत करता है तो मेरी वैसे करने वाला है, ये मेरे दोस्त हैं, मेरे साथी हैं, मेरे असहाबी हैं करके उसे मोहब्बत करने वाला है, वमन अब गज फबी बहुत ही अब गज, मुझे कोई बहुत करने वाला तो मेरी उसे बहुत करने वाला हूँ, बहुत बड़ा गुरु है जो साहबा से बहुत रखने वाला है, मालूम वमन आजा हूँ, जिसने उनको इजा दी उसने मुझे इजा दी, मन आजा हूं फकत आजानी, वमन आजानी फकत आजल्ला, जिसने मुझे इजाजी अल्लाह को इजाजी, वमन आजल्लाह यूशिका या खुजू अल्लाह, जरूर उनकी गिरफ्त करेंगे याद रखो अनकरीब। ये जो गुमराह करके हैं जो सावा कराम पर तनकीदें करने वाले, ये अल्लाह को अल्लाह के रसूल को इजा देने वाले हैं और उसके बाद इनकी इजा अल्लाह तक पहुंचने वाली है, क्या ये सही रास्ता पा सकते हैं? सावा कराम को इजा देकर सही रास्ता पा सकते हैं? सावा कराम को जो मकाम अल्लाह ने दिया, अल्लाह ने ईमान की बहुत उनके दिलों में भर दी थी, ईमान से उनके दिलों को जीनत दी थी, वक़र रहे इलैकुम कुफर वल फुसूक वल इस्यान, कुफर फुसूक के सारे गुनाहों से अल्लाह ने उनको नफरत दी थी, इलैकुम राशिदून, ये सही रास्ते पर चलने वाले, सर्टिफिकेट अल्लाह दे रहा हूँ उन लोगों, मतलब ये सर्टिफिकेट कौन दे रहा, मैं दे रहा हूँ, अल्लाह दे रहा है। सहाबा कराम को कुछ बोलने वाले बेईमान काफिर फासिक गासिक क्या क्या बोलने वाले, बोलने वाले किसको इजा दे रहे हैं तुम लोग? अल्लाह की इजा दे रहे हैं, किसको दे रहे हैं? अल्लाह की इजा दे रहे हैं। अल्लाह ने तुम्हारी समझें उल्टी कर दी है, तुम्हारी अकल उल्टी हो गई है, तुम्हारी समझ उल्टी हो गई, तुम दिन से भटक गए। मैं दावे से कह रहा हूं तुम लोगों को, जो ग्रोह है बहुत बड़ा ग्रोह तो वह पहले से है, उसके बाद बहुत सारे फिरके जो पैदा हो गए, सहाबा पर तनकीदें करने वाले हैं याद रख, सहाबा कराम पर तनकीदें करने वाले सही रास्ते पर नहीं, गुमराह जहन्नम में जाने वाले हैं। अल्लाह ने क्या फरमाया, इस उम्मत के 73 फिरके होने वाले हैं, बनी इसराइल के 72 फिरके हो गए, व तफ्रीक उम्मती अला 73 मिल्ला कुल्लुम फिन्नार, अरे तुम किसी को जहन्नम मत बोलो करके 1,00,000 मत बोलो, खैर कोई कर रहा हूँ, लेकिन मैं नहीं बोल रहा हूँ, अल्लाह खुद बोल रहे भाई, मैं बोल रहा हूँ, तुम जन्नत की तरफ जन्नत तुमको ठहरा गया, मुझको नहीं ठहराया, अल्लाह के रसूल की बात बोल रहा हूँ, कुल्लुम फिन्नार कौन करे, अल्लाह के रसूल कर, इल्ला मिल्लतन वादा, सिर्फ एक फिरका, कौन सा फिरका, माना अलैहि बस अभी जो मेरे मेरे साहबा के तरीके पर है, जो मेरे और मेरे साहबा के तरीके पर, तुम्हारे साहबा के तरीके पर तुम हो बताओ, तुम्हारे अंदर साहबा से बहुत भरा हुआ है, साहबा की तनकीदें करने वाले हो तुम लोग, जो फिरका है गैर मुखलिदीन का फिरका है, और भी वो सारी, एक तो साहबा कराम की जो है तनकीद करने वाला, तौहीन करने वाला है, साहबा को हुज्जत नहीं मानने वाला है, साहबा का कौन हुज्जत नहीं हमारे लिए, साहबा का मन हुज्जत नहीं, अल्लाह के रसूल कहने के मैं और तुम सही तरीका पाना चाहते हो तो मेरे और साहबा के तरीके पर चलो, अस्हादी कन्नु जो मेरे सारे साहबा सितारों की तरह हैं, फबी अय्यिम इक्तदैतुम यह तदैतुम, किसी की भी पैरवी करो तुम सही रास्ता पालोगे, तुम हदीस पर चलने वाली हदीस है कि नहीं, मैं क्या पेश कर रहा हूँ, रामायण पेश कर रहा हूँ आपको, हदीसें पेश कर रहा हूँ, कहाँ हो तुम, तुम्हारी अकल उल्टी हो गई है, तुम्हारी समझ उल्टी हो गई है, तुमने रास्ता खो दिया, याद रखो
तो मेरे भाइयों बुजुर्गों, अल्लाह के रसूल का बहुत बड़ा मकाम है कि आप जो है हमारे अल्लाह के बंदे ही, बंदे कामिल हैं। याद रखो, जिस मकाम में वुजूद पर आप पहुंचे वो सबसे ऊंचा मकाम है, कोई बंदा नहीं पहुंच सकता। मतलब आप हमारे रसूल हैं और सारे रसूल में अफजल। तो ये फजीलतें अल्लाह ने आपको दी, किसी और इंसान को नहीं दी। तो इन लोगों ने उनको क्या कर दिया, अपनी तरफ से फजीलतें करना शुरू कर दी, दीन में गुलू करना शुरू कर दिया। अल्लाह के रसूल हाजिर नाजिर हैं, अल्लाह के रसूल जो है मुख्तार कुल हैं, अल्लाह के रसूल नूर हैं, अल्लाह के रसूल बशर नहीं, क्या बोलो, बशरे कामिल थे। ये हम इस बात का इतराफ़ करते हैं कि हर इंसान, अब देखो दो दो माँ के बच्चे, दोनों में कितना फर्क होता है, फर्क होता है। ये तेरा भाई ऐसा है, तू ऐसा क्यों पूछते हैं, तेरा भाई ऐसा है, तू ऐसा कैसा है पूछते हैं लोग, फर्क होता है। इस तरह कुछ इम्तियाजी सिफात आपके अंदर थे, ये हम मानते हैं अल्लाह के रसूल के बशर होने के साथ। जिन से बशर से आप, पहली बात, कुछ लोगों ने कहा उनको बशर से निकाल दिया। जिसने हमारी जो अकीदे किताब है अकीद, उसके अंदर उठा कर देखो अकायद नस्फी, जो बशर नहीं मानने वाला काफिर है। क्या सब काफिर क्या बोलो, मेरे पास साइज नहीं फतवे की, तुझे नाम जो लिखा है मैं बोल रहा हूं। आप बशर थे अल्लाह के रसूल, जिन से बशर से थे आप, अल्लाह के कामिल बंदे थे, और आप जो है सारे रसूलों के अंदर सारे सबसे अफजल रसूल आप थे, और आप आखिरी नबी हैं, ये भी आपकी सिफात में से, आप आखिरी नबी हैं हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कोई इसके बाद नबी आने वाला नहीं। ये आपकी जो है इम्तियाजी सिफात हैं, ये आपकी बुजुर्गी है, ये फजीलत जो अल्लाह ने आपको अता फरमा दी, हम क्या दे सकते हैं अल्लाह ला मुमकिन सनाओ का कमा कान हक हो, जो शेर भी पढ़ा उन्होंने, आपकी तारीफ हम नहीं कर सकते, करना है बादस खुदा बुजुर्ग तो किससे मुख्तसर। 9:20 पर 19 मिनट हो रहे हैं, तो मैं आप लोगों का बहुत मशकूर हूँ कि चंद मेरे ख्यालात जो है जो मैंने सोच कर रखे थे आपके सामने पेश करने का मौका मुझे मिला। तो ये जो बुजुर्गी है ये हमारी देने से नहीं आएगी, अल्लाह ने क्या दी वो बुजुर्गी हमको देखना है। अल्लाह ताला ने क्या मकाम दिया था हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, वो जानना ज़रूरी हमारे लिए। फिर जो हम ईमान लाएँ तो ईमान का तकाजा क्या है, आप पर ईमान लाने का तकाजा क्या है वो देखना है हम लोग। फिर आपकी पैरवी करना है, आपकी इताअत करना है, आपकी पैरवी करना, पैरवी किसको कहते हैं, आप वजू करके जाते हैं, आपका बच्चा आपके पैरों को देखता है, उस पर पैर रख के आता है, किसको कहते हैं इत्तेबा, फॉलो द फुटप्रिंट्स इंग्लिश में बोलते हैं, तो फॉलो द फुटप्रिंट्स, इत्तेबा जैसे अल्लाह के रसूल ने किया वैसा करना है, ना बढ़ाना है ना घटाना है। फजल रहमान दिमतावादी रहमतुल्लाह अलैह जो बहुत बड़े हमारे शयूख में से थे, तो कहते हैं कि इत्तेबा क्या है, जैसा अल्लाह ने वैसा करना है, ना बढ़ाना है ना घटाना है। अगर तुम इत्तेबा करोगे अल्लाह के प्यारे हो जाओगे, अल्लाह के महबूब हो जाओगे। अल्लाह के कोई छेड़ सकता है, अल्लाह के प्यारे कोई छेड़ सकता है? आज जो है अल्लाह के मकबूज हो गए हम, इसलिए हमको सब लोग छेड़ रहे हैं भाई, अल्लाह के प्यारे बनो। तो आज हमारा यही पैगाम आपको है कि अल्लाह ने आपको बुजुर्गी दी, जो बुजुर्गी है, जो बुजुर्गी दी अल्लाह ने दी, उसी को बरकरार रखो। अपनी तरफ से बुजुर्गी में डिग्रियां मत खड़ो, अपनी तरफ से बुजुर्गी मत लगाओ अल्लाह के रसूल को, जो बुजुर्गी अल्लाह ने दी है वही काफ़ी है। तो हम गुलू करने वाले हो जाएंगे, जैसे कि नसारा ने किया गुलू, इतनी ताकीद के बाद अल्लाह के उसकी मना करने के बाद भी हमने शुरू कर दिया, क्या क्या बना दिया अल्लाह के, क्या क्या बना दिया, अरे खुदा बना दिया, कहते बहुत बड़ा राज है, कई का राज होता है भाई, राज कहते कहते राज को फाश भी कर दिया उन लोगों ने, सब झूठी बातें, गलत किस्म की बातें, इल्हाद बेदीनी कुफ्र है, इल्हादुम बिल कुफ्र, मैं तो कहता हूँ इल्हादुम बिल कुफ्र है, अल्लाह के उसको खुदा बना देना, आपने उस सिफात सिफात में शरीक करना है अल्लाह के सिफात में, अल्लाह के सिफात में कोई शरीक नहीं, अल्लाह की ज़ात में कोई शरीक नहीं, अल्लाह के जो है इख्तियारात में कोई शरीक नहीं, अल्लाह के जो है कोई शरीक नहीं, मतलब तो अल्लाह की ज़ात अलग है, अल्लाह के की ज़ात अलग है। अल्लाह के रसूल का सबसे ऊंचा मकाम अब्दियत है और रिसालत है, सारे रसूल में सबसे अफजल आप हैं और आप आखिरी नबी हैं, आपके बाद कोई नबी आने वाला नहीं। लोग उसे सोचता रहता है नए नए नबी बनते रहते हैं, मालूम क्या करना चाहिए, चलो इलाम हो गया वही आने लगी फला होने लगा, अफसोस कौन इसका शिकार कौन होते, कोई यहूदी ईसाई गैर मुस्लिम नहीं होता, ये हमारे मुसलमान भोले भाले भाई होते, कोई दावा करते हैं उसके पीछे जो है उसकी तस्दीक करने वाले चंद हो जाते हैं। तो अच्छी तरह याद रखें हमारे नबी आखिरी नबी, ला नबी है बाद मेरे बाद कोई नबी आने वाला नहीं, ये भी जो है आपकी जो है इम्तियाजी सिफात में से, खुद ही नबी नबी उन मेरे जरिए से अल्लाह ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बंद कर दिया,
इतनी साफ वाजे होने के बावजूद भी आपको मालूम है अबू सिद्दीक के ज़माने में अल्लाह के इंतकाल हुआ, तीन आदमी ने नबूवत के दावे किए, उस्मान कज़्ज़ाब, असद अंसी, तुलैह बिन खलीद, तीन आदमी जाओ फौरन फौज भेज दी, कत्ल करा दिया, लोग डरे नहीं उन लोगों के लिए, ताखिर नहीं की उसको, अभी तुम्हारा जिला था क्या कर रहे हैं, नहीं नहीं गलत, ये हमारा बुनियादी अकीदा है, आपकी बात कोई नबी होने वाला नहीं, याद रखो किसी तरह का नबी हुआ नहीं, ईसा अलैहि सलाम आ गए तो हमारी शरीयत पर अमल करेंगे, वो नबी बन पहले तो ऑलरेडी बन चुके हैं, नए नबी बन तो नहीं है। तो मेरे भाइयों, ये हुजूर सल्लम की सबसे जो बुजुर्गी है वो इन सिफात की वजह से बुजुर्गी है, आप आखिरी नबी हैं, इतना सब मालूम होने के बावजूद भी नबी हमारे दिल पैदा होते रहते, नबूवत के झूठे दावेदार कितने पैदा हुए और फिर तस्दीक करने वाले भी हमारे भोले वाले, तो आप भोले मत बनिए, इतने भोले मत बनिए, समझा। तो हम जो है हमारा जो अल्लाह के रसूल के साथ हमारा ईमानी ताल्लुक है, सारे मामलात में ये देखना चाहिए कि अल्लाह के रसूल शरीयत क्या कहती है, पहली बात आपकी पैरवी इत्तेबा करना है हम लोगों को ताकि हम अल्लाह के प्यारे बन जाएं, आपका अदब मर्ज रखना है, कोई शरीयत की बातों को मजाक उड़ाने लगता है, आज आप नहीं हैं तो आपके वारिस ही नहीं, फिर उलमा ने लिखा है, तफसीर मुफसिर ने लिखा है, अल्लाह के रसूल की बेदबी से आदमी काफिर हो सकता है क्योंकि आपको इज़ा होगी, इज़ा से अल्लाह के रसूल को इज़ा होगी तो इंसान काफिर हो जाएगा, मालूम इस तरह से जो अल्लाह वाले हैं उनकी इज़ा भी जो है इंसान को जो कहाँ ले जाती पता नहीं, काफिर होते हैं मैं ये यकीन से नहीं कहता, लेकिन हो गए बहुत से लोग अल्लाह वालों की तौहीन करके, अल्लाह वालों की जो है बेअदबी करके कई लोग काफिर भी हो चुके, तो वही अदब मलूम रखना है, साहबा कराम का अदब है, अइमा का अदब है, उलमा दीन का अदब है। तो बहरहाल जो है हमारा वक्त ख़त्म हुआ, उसी अंदर मैंने जो अपने पॉइंट्स लिखे थे मैं आपके सामने रख दिए हैं, तो ये बहुत अच्छा मौजू आपने किया है, तो अल्लाह के रसूल हम पर हमारी जान से हक रखने वाले, क्या हक रखने वाले हैं कि हम अपने आप फिर सरेंडर करना है, अलग ईमान लाने का अपने आप फिर सरेंडर कर दो, बस कुछ अपनी चीज़ बाकी मत रखो, समय आना बात आना क्या सीखा है, सामने सुना और मान लिया बस। तो अल्लाह ताला मुझे भी आप सब लोगों को भी जो है अल्लाह के रसूल की पूरी तरह पैरवी करने की तौफीक अता फरमाए और हमको ईमान इस्लाम पर कायम रखे और तमाम गलत किस्म के अकीदों से बचकर जो है गुलू और इफराद तफरी से बचकर जो है हमें सही अकदा रखने की तौफीक अता फरमाए और हमारा खातिमा ईमान इस्लाम पर करें। और मैं आप सब लोगों का जो है बहुत मशहूर हूँ, पिछला मरतबा भी आपने बुलाया था तो हमारी हाज़िरी हुई थी, उसके बाद जो है हमारे मौलाना जो है बहुत से लोगों को लेकर आ रहे हैं, जैसा कि कुछ तारुफ में उन्होंने बातें बयान की हैं, तो बस ये अल्लाह वालों से हमारा ताल्लुक जुड़ने की वजह से हम कर रहे हैं, और क्या है, हम तो बिल्कुल मामूली डॉक्टर हैं, सिर्फ डॉक्टरी करके प्रैक्टिस करते थे, ऐसे ही अल्लाह ताला ने जोड़ दिया, हमको बचपन से ही जोड़ दिया, दुनिया इस्लाम की सबसे बड़ी शख्सियत थी हज़रत मौलाना अबुल हसन अली नदवी रहमतुल्लाह अलैह, मैं आठवीं जमात का बच्चा था जब उनको देखकर मैं उनका आशिक हो गया सब बोलो सब, फिर उसके बाद हम जब मेडिकल कॉलेज गए बाकायदा उनसे हमारी किताब खुद जो है हमने स्प्लेंड डाल दिया, उस पर नेट पर आगे देख सकते हैं आप खुद जो है हज़रत के खतूत, कुछ बचे थोड़ी इधर कुछ लोगों ने तबरक में खतूत ले लिए थे, खैर वो तो जितने बचे हैं वो खतूत डाल दिए गए, हाँ एक तालिबे इल्म के खतूत हैं, तमाम मसाइल में अल्लाह उनसे पूछता था, फिर उसके बाद जो उन्होंने कहा कि ये सब मसाइल ऐसे हैं फ़िकी मसाइल हैं, आप हमारे यहाँ जो बहुत बड़े बुजुर्ग हैं हमारे जो है शेख़ुत तफ़सीर उनसे पूछिए, उनके भी बहुत सारे खतूत हैं, बस एक थोड़े डाल दिए हमने मौलाना अली रहमतुल्लाह अलैह से, उनका इंतकाल हो गया फिर मौलाना थानी के आखिरी खलीफा थे मौलाना शाहरुल अख्तर नवरुल्लाह मरकज़ उनसे हमारा ताल्लुक हुआ, तो उसके बाद जो है मौलाना वसीउल्लाह साहब जो हज़रत थानवी के सबसे बड़े खलीफा थे उनके दामाद हैं मौलाना मोहम्मद कमरुज़्ज़मान साहब इलाहाबादी, तो उन्होंने उनके पास हम गए थे, वो खुद हमारे पास आए थे, आने के बाद फिर उन्होंने हमको दावत दी, हम गए उनके पास, तो उसके बाद उन्होंने हमको इजाज़त खिलाफत दे दी, बस क्या अल्लाह ताला चला रहे हैं हम क्या करने वाले हैं, तो हमारा काम सिर्फ अल्लाह से जोड़ना है लोगों, अल्लाह से जोड़ने का तरीका क्या है, अल्लाह के तरीके पर चलना, कोई काम शरीयत के खिलाफ सुन्नत के खिलाफ करने वाला नहीं करना नहीं, बस आप अल्लाह के प्यारे होना चाहते हैं तो वही आज हमारा मैसेज यही है, आपको यही पैगाम है कि कोई काम भी हमारा शरीयत के खिलाफ ना हो, कोई काम सुन्नत के खिलाफ ना हो, ये जुलूस है क्या भाई बताए, लीला दोनों भी किसी ने मनाया, साहबा कराम ने किया जुलूस निकाला जश्न निकाला, क्या जलसे जुलूस ये बस, आप सिरात जो है हुज़ूर सल्लम की सीरत सुनने के लिए जाओ और मुसलसल सुन रहे हैं, एक दिन की बात नहीं है ये, ये महीना है इसमें आपकी पैदाइश भी सुनना चाहते हैं, सुनो हमेशा सुनते रहो, हर वक्त सुनना है हमको, किसी दिन जिनके छोड़ देना नहीं है और पर अमल करना है हमको, हम कभी आपको भूल नहीं सकते अल्लाह के रसूल, हर वक्त आपको हमें याद रखना है, अल्लाह के किस तरह मस्जिद दाखिल होते थे, क्या दुआ पढ़ते थे अल्लाह के रसूल, किस तरह मस्जिद से आप खारिज होते थे, किस तरह घर में दाखिल होते थे, देखना एक एक वक्त की दुआ अल्लाह के रसूल की है, आपको जब तक हम याद रखे हुए उस वक्त तक हम सही रास्ते पर हैं, जो ही आप पर भूल जाएंगे तो हम रास्ता भटक जाएंगे,
खिलाफ पैम्बर कसे रामी गजीब, हरगिज न खाद मंजिल रसीद, जो अल्लाह के खिलाफ का रास्ता चलेगा वो मंजिल तक पहुंचेगा, पहुंचेगा नहीं मंजिल, तो मंजिल वही है अल्लाह के रसूल के साथ हमको चलना है, आपके पीछे पीछे चलना है आपको। तो अल्लाह ताला मुझे भी आप सब लोगों को जो है आपकी सुन्नत पर और आपके तरीके पर चलने की तौफीक अता फरमाए, और तमाम गुमराह तरीक़ों से, बिदतों से और फिर जो है इफरात तफरी से बचकर जिंदगी बसर करने की तौफीक अता फरमाए। मैं आप सब लोगों का, सामीन का, मुंतज़मीन का, मौलाना का खास बहुत मशहूर हूँ कि जो है हमने आपने हमको मौका दिया कि मैं आपके सामने अपने ख्याल का इज़हार करूँ। वैसे तो बड़े बड़े उलमा के बयानात आपके पास नहीं है, सबसे एक से बड़े बड़े हैं हम, क्या है तालिबे इल्म हमारे सिर्फ तालिबे इल्म से बड़े नहीं, इल्म हासिल किया है बहुत से लोगों के साथ पास जा जाके हमने, लेकिन मैं तो अपने आप को तालिबे इल्म समझता हूँ, आज भी तालिबे इल्म, पहले भी था आज भी तालिबे इल्म। तो जो एक तालिबे इल्म के ख्याल हैं जो कुरान से हदीस से अख्ज़ किए हुए हैं आपके सामने रखे हैं, बहुत मुस्तनद बातें हैं मैंने जो रखी हैं आपको, शायद कोई और न रखे, शायद बोल रहा हूँ कोई न रखे, तो रसूल सल्लम का सही मकाम ये, तो उनके मकाम की मारिफत, उनके मकाम की पहचान हमारे लिए ज़रूरी है क्योंकि हम आपकी उम्मत हैं। तो अल्लाह ताला मुझे भी आप सब लोगों को हकाइक पर कायम रहने की तौफीक अता फरमाए और हमारा खातिमा ईमान सलाम पर करें।